डियर स्टूडेंट्स, इन द लेसन नंबर 3 फॉरेस्ट देर इज अ टॉपिक एडवांटेजेस ऑफ फॉरेस्ट. फॉरेस्ट हेल्प अस इन द फ्लोइंग वेज. ट्रीज प्यूरिफाई द एयर बाय अब्जॉर्बिंग कार्बन डाइऑक्साइड एंड रिलीजिंग ऑक्सीजन. दिस हेल्प टू मेंटेन द क्लाइमेट बैलेंस ओवर ए लार्ज एरिया. इट मीन्स जो आपकी ट्रीज हैं वो एयर को प्यूरीफाई करते हैं बाय अब्जॉर्बिंग द कार्बन डाइऑक्साइड एंड रिलीजिंग द ऑक्सीजन. दिस हेल्प टू मेंटेन द क्लाइमेट बैलेंस ओवर द लार्ज एरिया. दे अब्जॉर्ब द कार्बन डाइऑक्साइड बिकॉज दे यूज द कार्बन डाइऑक्साइड इन द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस. फोटोसिंथेसिस प्रोसेस बाय विच प्लांट मेक देयर ओन फूड एंड इन दिस प्रोसेस दे रिलीज द ऑक्सीजन. सेकेंड इज ट्रीज ऑल्सो हेल्प इन चेकिंग ग्लोबल वार्मिंग बाय अब्जॉर्बिंग कार्बन डाइऑक्साइड विच इज अ मेन ग्रीन हाउस गैस. ग्लोबल वार्मिंग मीन्स इंक्रीज द टेम्परेचर ऑफ द अर्थ एटमोसफियर. हेयर कार्बन डाइऑक्साइड इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ग्लोबल वार्मिंग. द प्लांट्स एब्जॉर्ब द कार्बन डाइऑक्साइड एंड डिक्रीज द ग्लोबल वार्मिंग. थर्ड इज फॉरेस्ट act as a natural absorber of the rain water. The soil held by the roots of a tree soaks in the rain water. The large portion of rain water seeps down the soil and recharges the ground water. Forest jo act karte hain natural absorber of the rain water. The soil held by the roots, जो सोयल रूट के साथ होती है और फिर ट्रीज सोक द रेन वाटर को वो अब्जॉर्ब कर लेती है एंड लार्ज पोर्शन ऑफ द रेन वाटर स्विप थ्रू द सोयल सोयल के अंदर चला जाता है और वो जो ग्राउंड वाटर को करता है इंक्रीज कर देता है. फॉरेस्ट परवेंट द सोयल एरोजन. ट्री बाइंड द सोयल पार्टिकल विद देयर स्ट्रॉन्ग रूट्स. दिस परवेंट सोयल फ्रॉम बींग वास्ट और ब्लॉन अवे. द वॉशिंग और ब्लोइंग अवे ऑफ द टॉप लेयर ऑफ द सॉइल इज कॉल्ड सॉइल इरोजन. द ट्री रूट ऑफ ए ट्री बाइंड द सॉइल पार्टिकल एंड इट प्रिवेंट सॉइल फ्रॉम द बींग वॉश्ड और ब्लोन अवे. जो रूट है ट्री के वो सॉइल पार्टिकल्स को बाइंड करके रखती हैं और उसको वॉश और ब्लोन अवे से होने से रोकती हैं. फॉरेस्ट प्रिवेंट फ्लड एज अ सॉइल हेल्ड बाय द रूट्स ऑफ ए ट्री एब्जॉर्ब रनिंग वाटर एंड प्रिवेंट द फ्लड्स. इट मीन्स जो फॉरेस्ट हैं वो फ्लड को भी रोकते हैं. हेल्ड बाय द रूट्स ऑफ ए ट्री एब्जॉर्ब रेन वाटर रनिंग वाटर. रनिंग जो वाटर चला हुआ होता है उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं एंड प्रिवेंट फ्लड्स. नेक्स्ट इज फॉरेस्ट. फॉरेस्ट हेल्प टू ब्रिंग रेनफॉल. दिस लीड टू मोर ग्रीनरी अराउंड द वेटर क्रॉप्स. एज यू नो फॉरेस्ट आर ऑल्सो हेल्पफुल फॉर ब्रिंगिंग रेन फॉल. फॉरेस्ट ऑल्सो सर्व्स एज ए होम टू मैनी टाइप ऑफ एनिमल्स. दीज इंक्लूड्स मैमल्स रेप्टाइल इंसेक्ट वर्ड्स एंड वाइल्ड एनिमल्स. जो फॉरेस्ट है वो क्या होम है मैनी टाइप ऑफ एनिमल्स. क्योंकि फॉरेस्ट में हमारे रेप्टाइल्स रहते हैं, इंसेक्ट रहते हैं, वर्ड्स रहते हैं और वाइल्ड एनिमल्स रहते हैं. तो एडवांटेजेस ऑफ फॉरेस्ट में, इन द एडवांटेजेस ऑफ फॉरेस्ट यू लर्न advantages of forest first is it purify the air in the advantages of forest. First of all it purify the air. जो forest है उसमें जो trees हैं it purify the air. It decrease global warming. ग्लोबल वार्मिंग को करते हैं ये डिक्रीज करते हैं वाई एब्जॉर्बिंग कार्बन डाइऑक्साइड. एक तो ये एयर को प्यूरिफाई करते हैं, सेकेंड ग्लोबल वार्मिंग को करते हैं कम करते हैं. थर्ड इज नेचुरल रेन वाटर एब्जॉर्ब द रेन वाटर एंड
रिचार्ज ग्राउंड वाटर, ग्राउंड वाटर को इंक्रीज करते हैं, इंक्रीज ग्राउंड वाटर, ग्राउंड वाटर क्या करते हैं ये इंक्रीज कर देते हैं। थर्ड इज प्रिवेंट सॉयल इरोजन, प्रिवेंट सॉयल इरोजन, जो सॉयल रेन वगैरह रेन के साथ वाश्ड अवे हो जाती है, ब्लोन अवे हो जाती है, उसको ये रोकते हैं टॉप लेयर ऑफ द सॉयल को। नेक्स्ट इज फ्लड्स, इट प्रिवेंट फ्लड्स, इट प्रिवेंट फ्लड्स को रोकते हैं। नेक्स्ट इज हेल्प इन ब्रिंग रेनफॉल, इट हेल्प इन ब्रिंग रेनफॉल, ब्रिंग रेन फॉल। सेवंथ इज इट इज ए होम टू मैनी एनिमल्स, होम टू मैनी एनिमल्स। तो एडवांटेजेस ऑफ फॉरेस्ट में एक फर्स्ट थिंग इज, फर्स्ट क्या है, इट प्यूरिफाई द एयर। सेकेंड इज डिक्रीज ग्लोबल वार्मिंग, ये ग्लोबल वार्मिंग को करते हैं, कम करते हैं बाय अब्जॉर्बिंग द कार्बन डाइऑक्साइड। ग्लोबल वार्मिंग इज द इंक्रीज ऑफ द एटमोस्फेरिक टेम्परेचर। एंड थर्ड इज इंक्रीज ग्राउंड वाटर, जो आपका ग्राउंड वाटर है उसको क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं बाय सिप द रेन वाटर। फोर्थ इज प्रिवेंट सॉयल एरोजन, जो आपकी सॉयल रेन के साथ ब्लोन अवे हो जाती है, वाश साथ में चली जाती है, उसको क्या करते हैं ये रोकते हैं बाय देयर रूट्स। प्रिवेंट फ्लड, फ्लड्स को भी रोकते हैं, ब्रिंग रेनफॉल, इट फॉरेस्ट ऑल्सो हेल्प इन ब्रिंग द रेनफॉल। एंड लास्ट इज इट इज ए होम टू मैनी एनिमल्स। तो दीज आर द एडवांटेजेस ऑफ द फॉरेस्ट, लर्न इट, थैंक यू।